अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। हाय दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अल्लाह के हुक्म से सभी खैरियत से होंगे। सर्दी का मौसम चल रहा है, सर्दी शुरू हो चुकी है। अब देखने को पाया गया है कि खांसी, बुखार, टाइफाइड वगैरह, हम आपको फार्मूला बता रहे हैं। खांसी हो, बुखार हो, पुराने से पुराना बुखार जो जाता ही ना हो, दवाई खा ली, ठीक हो गया, फिर उसके बाद फिर शुरू हो गया 5-7 दिन बाद टाइफाइड वगैरह। उसके लिए हम आपको एक योग बता रहे हैं। इसमें क्या करना है आपको, उन्नाब पंसारी की दुकान से मिल जाएंगे। उन्नाब के 8 दाने लेने हैं। मुनक्का, उसके भी 8 दाने लेने हैं, यानी कि 8 मुनक्का लेनी। काली मिर्च आपको 5 लेनी, लौंग भी 5 लेनी, और तुलसी के पत्ते भी 5 लेने हैं। छोटी इलायची भी आपको 5 लेनी, जो पान में गिरे, छोटी इलायची खुशबूदार। और 10 ग्राम खूब कला, 10 ग्राम मुलेठी, और 1 इंच के लगभग आपको गिलोय लेनी है। ताज़ी गिलोय, हरी गिलोय ले लो तो बहुत अच्छा रहेगा। 1 ग्राम और 1 उंगल आप गिलोय लोगे, हरी गिलोय, ताज़ी गिलोय। 10 ग्राम मुलेठी, 10 ग्राम खूब कला, 5 छोटी इलायची, 5 तुलसी के पत्ते, 5 लौंग, और 5 काली मिर्च, और 8 मुनक्का, और 8 नग ही, मतलब 8 पीस ही उन्नाब के। मुनक्का बीज निकाल दीजिएगा। इन सब चीज़ों को 500 ग्राम पानी में, पहले तो आप इन सबको मोटा मोटा सा कूट ले। मुनक्का के बीज निकाल कर मुनक्का को हाथ से तोड़ ले, और बाकी चीज़ है जो उन्हें मोटा मोटा कूट ले। आपकी जो गिलोय है हरी, उसको जो है चाकू से बारीक बारीक काट ले। सभी को 500 ग्राम पानी में धीमी आंच पर पकाए। जब पानी आपका आधे से कुछ कम, यानी कि 200 ग्राम रह जाए, तो छान कर कांच की शीशी में रख ले, और इसको फ्रिज में रख दे। 4-4 ढक्कन जो है दिन में को 4-5 बार लेने। इंशाल्लाह कैसा भी आपका टाइफाइड बुखार हो, खांसी हो रही हो, जैसे अब बुखार चल रहा है, बुखार का सीजन चल रहा है, वायरल बुखार हो गया है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करेगा। आप लीजिएगा और इसको बनाइएगा। अगर हमारा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, और अपने दोस्तों को भी भेजिए, ताकि हमारी वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह आप सबको खुश रखे।